क्या आपको स्नोरिंग या खराटे का प्रॉब्लम है? हाय एवरीवन, आई एम डॉक्टर हिमानी नेयर, प्रैक्टिसिंग होम्योपैथिक फिजिशियन इन न्यू दिल्ली। मैं आपको स्नोरिंग के बारे में बताऊंगी। अक्सर पेशेंट आते हैं और वो कहते हैं हमें स्नोरिंग है बहुत सालों से, आप प्लीज कोई मेडिसिन दो, 1-2 डोज में ठीक कर दो। बट दैट्स नॉट पॉसिबल। यू नीड टू अंडरस्टैंड द रूट कॉज ऑफ स्नोरिंग की वजह क्या है। फर्स्ट इज ओवरवेट। आप मोटापे की तरफ जा रहे हैं, आपका वेट ज्यादा है, आपको कोई नेजल ब्लॉकेज है यानी कि साइनसाइटिस या राइनाइटिस, इन सब में कॉमन है। थर्ड जो है, आपको बहुत ज्यादा एसिडिटी रहती है और रात को आप लेट खाना खा के जल्दी सो जाते हैं। फोर्थ जो है, आप बहुत ज्यादा अल्कोहल कंजम्पशन करते हैं, स्पेशली टुवर्ड्स लेट एट नाइट, इससे भी स्नोरिंग बढ़ जाती है। स्नोरिंग को कॉम्बैट करने के लिए आपको इन सारे कॉजेज को रूल आउट करना पड़ेगा। टू गेट अ ट्रीटमेंट फ्रॉम अस, कनेक्ट विद अस ऑन दिस नंबर एंड वी विल कॉल यू बैक।